किंग ने। ठीक है, इन्फर्नो टावर अपने बीच में हम लगा देते हैं। डार्क गॉब्लिन जिंदा रखने के लिए थोड़ा आइस विज़ार्ड को मेरे को मारना पड़ा, कुर्बानी देनी पड़ी। देखिए ये डेक मुझे बहुत बेकार लगता है, इसमें मैं जितना मतलब मुझे इतना मुश्किल लगता है ना इसको, मैं कभी इस डेक में मतलब बहुत रेयर ही है कि मैं कभी जीता हूँ। ये कार्ड जब से अपग्रेड करा है कार्ड को यूज़ ही नहीं कर रहा है, पहले कार्ड बहुत यूज़ होता था। ठीक है, स्केलेटन ड्रैगन्स। ठीक है, जस्ट वेट एंड वॉच करेंगे इसमें। इन्फर्नो टावर। ठीक है, अभी एलिक्सर थोड़ा अपना सेव करेंगे। अब तो देखिए मैंने उसकी टावर में एक भी अटैक नहीं करा है। ऐसा ट्रूप मैं पीछे छोड़ूंगा देखिए जो स्लो हो, जैसे आइस विज़ार्ड। आर्चर्स को स्प्लिट करूंगा। डार्क गॉब्लिन, स्केलेटन ड्रैगन। एग्जीक्यूशनर देखिए कितना अच्छा खतरनाक कार्ड है। आप देखिए हॉग ने भी काफ़ी अच्छा अटैक करा है, बुरा नहीं कहूँगा इसको मैं। हॉग राइडर, विज़ार्ड, रॉयल जायंट, डार्क गॉब्लिन, स्केलेटन, इन्फर्नो ड्रैगन, आइस विज़ार्ड, आर्चर्स, डार्क गॉब्लिन, वॉर ब्रेकर्स, स्केलेटन। ओ यार, ये डेक से थोड़ा